तो एक क्वेश्चन पूछा गया है और एचसीएफ एलसीएम से क्वेश्चन है कि तीन संख्याओं का मौस मतलब महत्तम संवर्तक 12 है और वो संख्या अनुपात में 1, 2, 3 का अनुपात में है, तो वो संख्या क्या क्या हो सकता है। तो एचसीएफ जब कभी भी मालूम हो और संख्या जब अनुपात के रूप में दिया हो तो एचसीएफ से अनुपात में गुना करने पर डायरेक्ट संख्या प्राप्त होता है। तो संख्या हो जाएगा, संख्याएँ क्या क्या होगा, तो 12 1 12, 12 दूनी 24, 12 तिया 36, यानी कि यही इसका आंसर हो जाएगा। यही तीनों संख्या का एचसीएफ दिया हुआ है 12 और हमको संख्या निकालना है, तो संख्या कितना हो जाएगा, डायरेक्ट एचसीएफ से अनुपात में गुना करने पर डायरेक्ट संख्या प्राप्त होता है।